मूवी में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट की रिकॉर्डिंग आखिर कैसे होती है, जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखना। नंबर 1, मूवीज में जो आप पटाखे फूटने की आवाज सुनते हैं उसे कुछ इस प्रकार बैलून फोड़कर रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, मूवी में घोड़े के दौड़ने की आवाज को कुछ इस प्रकार से पत्थरों की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 3, मूवी में जब कोई कीचड़ में चलता हुआ दिखाई पड़ता है तो उसका साउंड कुछ इस प्रकार से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 4, मूवीज में जो आप उड़ते हुए एयरक्राफ्ट को देखते हैं उसका साउंड इफेक्ट कुछ इस प्रकार से एक कार्डबोर्ड और टायर की मदद से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 5, मूवीज में जब कुछ बम फटने का सीन होता है तो उसका साउंड कुछ इस प्रकार से रिकॉर्ड किया जाता है। वैसे गाइस, आप इस वीडियो को कहाँ देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक और फॉलो करना मत भूलना।